दोस्तों बचपन में आपको कई लोगों को ऐसा डर लगता था कि अगर वो च्युइंगम गलती से निगल ले तो उनकी कहीं डेथ ना हो जाए, या फिर कहीं मैं चोक ना हो जाऊँ, या मेरी सांस ना बंद हो जाए। लेकिन एक्चुअली दोस्तों ऐसा कभी होता नहीं है। लेकिन च्युइंगम एक मटेरियल है। लेकिन च्युइंगम अगर आपके बॉडी में जाएगा या इंटेस्टाइन में जाएगा, आपके बैक्टीरिया और बॉडी का जो प्रोसेस है वो ब्रेक डाउन नहीं कर पाएगा च्युइंगम को, और डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा। स्लोली स्लोली वो आपके इंटेस्टाइन में घूमता रहेगा और आपके स्टूल के थ्रू बाहर निकल जाएगा। लेकिन कुछ केसेस में ऐसा भी, अगर छोटे बच्चों ने च्युइंगम निगल लिया, अगर उनके पेट में रहेगा तो उसका आकार बढ़ता जाएगा, फिर जाके वो आपके इंटेस्टाइन को ब्लॉक कर सकता है। उसके बाद वो कुछ हार्मफुल केसेस भी छोड़ देगा आपके इंटेस्टाइन में, अगर वो ज़्यादा दिनों तक आपके पेट में रहा तो इसका मतलब ये है कि आपको कभी भी च्युइंगम निगलना नहीं है। अभी भी आपने अगर च्युइंगम निगल लिया है तो आपको घबराना नहीं। तो गाइस ऐसे नए नए इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।